LG सिंगल टाइमर, LG वॉशिंग मशीन सिंगल का ये टाइमर है। देख सकते हो क्वालिटी बहुत अच्छी है, नींबू कंपनी का है। कुछ इस तरीके का इसका वायर है, कॉपर का ही वायर इसके अंदर ऐड है। अगर जी किसी भी भाई को चाहिए तो ये हमसे मंगवा सकता है। जो डिस्प्ले पे नंबर है, आप इस नंबर पे हमें ऑर्डर कर सकते हो। वॉशिंग मशीन का जो भी आपको मटेरियल चाहिए, सारा ही स्पेयर पार्ट्स आपको हमारे पास वॉशिंग मशीन का अवेलेबल मिल जाएगा। जो डिस्प्ले पे नंबर दिख रहा है आपको, ये ऑर्डर नंबर है। आप इनसे कांटेक्ट कर सकते हो और मंगवा सकते हो।